हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य कुमार। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। मेरा नाम है आदित्य कुमार, ठीक है दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आपको फ़ोन की अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। टच नहीं, कीपैड फोन की वो है मेरे पास। मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए, ये है मेरे पास आइडियल है, आइडियल 2160, ठीक है। आप भी इसे परचेस कर सकते हैं। मैंने इसे परचेस किया है बहुत ही कम दाम में। चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य कुमार। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, ये रहा वो फ़ोन। आप खुद देख सकते हैं, इसकी फ्लिपकार्ट की तरफ से पैकिंग हुई है। बाकी बहुत अच्छा पैकिंग हुई है। चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हमें इसे ओपन कर लेना है। बहुत अच्छा फ़ोन है, आईटेल कंपनी भी बहुत अच्छी है, ठीक है दोस्तों। ये देख सकते हैं, ये देखिए अंदर से कुछ इस तरीके की कुछ भी नहीं है। ये है बिल, ठीक है। पर आप देख पा रहे हैं नहीं, देखिए ये सही से, ठीक है। और ये रहा कुछ इस तरीके का ये फ़ोन पैक हो के आया है। चलिए हम इसको कट कर लेते हैं। गिफ्ट बॉक्स के लिए बना के दिए वाकई में। ये देखिए, ये रहा कुछ इस तरीके का फ़ोन दोस्तों। आप देख रहे हैं, ये देखिए वायरलेस FM में बिग LED टॉर्च है एंड बिग फोन का, ठीक है। आइडियल 2160 है, ठीक है दोस्तों। आप खुद देख सकते हैं। इसका प्राइस आपको दिखा दूँ, 999 रुपये का है, लेकिन मुझे 945 का मिला है, 925 का, सॉरी। आप खुद देख सकते हैं दोस्तों। इसका कुछ इस तरीके का ओपनिंग है। चलिए तो ओपन इसे कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये वाकई में बहुत टाइट है। ये देखिए, ये ओपन हो गया, कुछ इस तरीके का ओपन हो रही है। ओपन होते ही देखिए हमारा फर्स्ट नंबर पे ये देखिए हमें ये फ़ोन मिलता है आइडियल का। ये देखिए, ठीक है। चलिए फ़ोन को हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, वाकई में बहुत हैवी है, खुद देख सकते हैं आप। ये देखिए, इसमें बैटरी नहीं है। चलिए तो इस फोन को हम कर लेते हैं, साइड में रख लेते हैं। ये देखिए, ये है इस फोन की बैटरी। देखिए, ठीक है, बहुत अच्छी बैटरी है, खुद देख सकते हैं आप, ठीक है दोस्तों। ये देखिए 1000 mAh बैटरी है, 3.5 वोल्ट की हुई। ये देखिए, ये हो गई चार्जर। चलिए देखते हैं चार्जर फास्ट है कि नहीं। सही है चार्जर। ये देखिए, आप खुद देख सकते हो कि मैं फोकस कर देता हूँ। मॉडल है इसका 4.5, ठीक है दोस्तों। 2.4 वोल्ट का इसका है, 2200 mAh की चार्जिंग से इसकी स्पीड है, तो दोस्तों। तो चलिए इसे भी हम साइड कर लेते हैं। ये कुछ मैनुअल यूज़र गाइड्स है, ठीक है दोस्तों। ये देख सकते हैं, देख सकते हैं आप दोस्तों। ये कुछ है गाइड्स, वारंटी, इसको रख लेते हैं साइड में। ये देखिए, ये वारंटी का है,
इसमें क्या है, itel वारंटी कार्ड। ठीक है दोस्तों, इसे भी साइड कर लेते हैं। ये लैंग्वेज एज इनपुट है, इसे भी हम साइड कर लेते हैं। अब चलिए बूट करते हैं हम फ़ोन को। तो हम इसे ओपन करते हैं। ये देखिए ओपन कर लेते हैं। इसमें एक सिम है, 2 सिम है, और एक मेमोरी और एक कैमरा और एक स्पीकर पीछे दिया गया है। चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। ऐसे इसकी ओपन होती है। ये हिंदी इंग्लिश पूछ रहा है, हम इसे हिंदी में कर देते हैं। डन हो गया। बहुत अच्छा है ये, सब कुछ एकदम मस्त। ठीक है, इसमें देखिए कैमरा की बात कर लेते हैं। इसमें कैमरा ठीक है अपने हिसाब से, वाकई में कैमरा बहुत अच्छा है। ये देख सकते हैं आप, सही है। छोटे कीपैड में भी बढ़िया कैमरा आ गया, ये देख सकते हैं। तो ये थी अनबॉक्सिंग। अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट में बताइएगा। ठीक है दोस्तों, आवाज़ तो आपने सुन ली होगी। वाह, ये तो नाइस ट्रिक है, जैसी बंद करो तुरंत हो सकता है। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। एंड वीडियो वॉचिंग फॉर थैंक्स। इंडियन फास्ट हैकर में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल इंडियन फास्ट हैकर को। ठीक है दोस्तों, और प्रेस कीजिए बेल आइकन। ठीक है दोस्तों, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको